ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟସ୍ ମୁଁ ସ୍ୱାଧୀନ ସାର୍ ଆମେ ଦଶମ ଶ୍ରେଣୀ ଜ୍ୟାମିତିର ସାଦୃଶ୍ୟ ଚାପ୍ଟର ୱାନ୍ ଏ ଏକ ନମ୍ବର ଦୁଇ ନମ୍ବର ସର୍ଟ ଟାଇପ୍ କରିଥିଲେ ତିନି ନମ୍ବର ଚାରି ନମ୍ବରକୁ ତିନି ନମ୍ବର ଚାରି ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ କେଉଁ ଭଳିଆ ସର୍ଟ ଟାଇପ୍ ପଢ଼ିପାରିବ ସେ ବିଷୟରେ ଆଲୋଚନା କରିଥିଲେ ଆଜି ଆଲୋଚନା କରିବା ୱାନ୍ ଏ ଜ୍ୟାମିତିର ସାଦୃଶ୍ୟ ଚାପ୍ଟରର ୱାନ୍ ଏ ପାଞ୍ଚ ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ ଯିବା ପ୍ରଥମେ ପାଞ୍ଚ ନମ୍ବର ଆଇ କୋଶ୍ଚିନ୍ ପାର୍ଶ୍ୱସ୍ଥ ଚିତ୍ରରେ ଏ ଡି ବି ଏକ ରେଖୀୟ ଏବଂ ଏ ସି ଏକ ରେଖୀୟ ମେଜରମେଣ୍ଟ ଡି ଏ କୋଣ ପଚାଶ ଡିଗ୍ରୀ ଏ ଡି ଇଜିକଲ ଟୁ ଏ ବି ସି ତାମାନେ ଏ ଡି ଯେତିକି ଏ ବି ସି କୋଣ ସେତିକି ଯେ ପଞ୍ଚଷଠି ଡିଗ୍ରୀ ଏ ଡି ତିନି ସେମି ଏ ଇଜ୍ ଟୁ ଇ ସି ଟୁ ଇଜ୍ ଟୁ ୱାନ୍ ହେଲେ ଡି ବି ଓ ଏ ବିର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କର ଶୁଣ ଆମେ ଉପବାଦ ଏକରେ ପଢ଼ିଥିଲେ ଗୋଟିଏ ତ୍ରିଭୁଜର ତୃତୀୟ ବାହୁ ସହ ସମାନ୍ତର ସରଳ ରେଖା ଅନ୍ୟ ଦୁଇ ବାହୁକୁ ଦୁଇଟି ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ବିନ୍ଦୁରେ ଛେଦ କଲେ ଉକ୍ତ ସରଳ ରେଖା ଦ୍ୱାରା ଦୁଇ ବାହୁ ସମାନୁପାତରେ ବିଭାଜିତ ହୁଅନ୍ତି। ତାହେଲେ ସମାନୁପାତରେ ବିଭାଜିତ ହେବେ ମାନେ ତାହେଲେ ଆମେ ପ୍ରଥମେ ଡି ସମାନ୍ତର ବି ସି ଦେଖେଇବା। କାରଣ କ'ଣ? କାରଣ ମୋତେ ଏ ଡି ଦେଇଛି, ଏ ଇ ଆଉ ଇଷ୍ଟିର ଅନୁପାତ ଦେଇଛି, ମୋତେ ବି ଡି ପଚାରିଛି। ତାହେଲେ ଆମେ ଯଦି ଉପବାଦ୍ୟ ଏକର ତଥ୍ୟକୁ ପ୍ରୟୋଗ କରିବା କ'ଣ? ତ୍ରିଭୁଜର ତୃତୀୟ ବାହୁ ସହ ସମାନ୍ତର ସରଳ ରେଖା ଅନ୍ୟ ଦୁଇ ବାହୁକୁ ଦୁଇଟି ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ବିନ୍ଦୁରେ ଛେଦ କଲେ ଉକ୍ତ ସରଳ ରେଖା ଦ୍ୱାରା ଅନ୍ୟ ଦୁଇ ବାହୁ ସମାନୁପାତରେ ବିଭାଜିତ ହୁଅନ୍ତି। ତାହେଲେ ପ୍ରଥମେ ମୋର କାର୍ଯ୍ୟ ହେଉଛି ଆମେ ଡିକୁ ସମାନ୍ତର ଦେଖିବା ବି ସି। ତାହେଲେ ଡି ସମାନ୍ତର ବି ସି ହେଲେ ମୁଁ କହିପାରିବି ଏ ଡି ବାଇ ଡି ବି ଯେତିକି ଏ ବାଇ ଇ ସି ସେତିକି। ତାହେଲେ ପ୍ରଥମେ ମୋତେ କ'ଣ ଦେଇଛି? ମୋତେ ଏ ଡି ଦେଇଛି ତିନି ସେଣ୍ଟିମିଟର, ଏ ଇଜ୍ ଟୁ ଇ ସି ଦେଇଛି ଟୁ ଇଜ୍ ଟୁ ୱାନ୍। ତାହେଲେ ମୋତେ ଡିବିର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ପଚାରିଛି। ତାହେଲେ ଆମେ ଡିବି କେମିତି ପାଇବା? ତାହେଲେ ଆମେ ଜାଣିଛୁ ଉପବାଦ୍ୟ ଏକ ଅନୁସାରେ ତ୍ରିଭୁଜର ତୃତୀୟ ବାହୁ ସହ ସମାନ୍ତର ସରଳ ରେଖା ଅନ୍ୟ ଦୁଇ ବାହୁକୁ ଦୁଇଟି ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ବିନ୍ଦୁରେ ଛେଦ କଲେ ଉକ୍ତ ସରଳ ରେଖା ଦ୍ୱାରା ଅନ୍ୟ ଦୁଇ ବାହୁ ସମାନୁପାତରେ ବିଭାଜିତ ହୁଅନ୍ତି। ତାମାନେ ଆମେ ଯଦି ଡି ଆଉ ବି ସି ଡି ଆଉ ବି ସିକୁ ସମାନ୍ତର ଦେଖେଇଦେବା ତାହେଲେ ଉପବାଦ୍ୟ ଏକ ଅନୁସାରେ ଏ ଡି ବାଇ ଡି ବି ଏ ବାଇ ସି ହେବ। ତାହେଲେ ମୋତେ ଏ ଡି ଦେଇଛି, ଏ ଇଜ୍ ଟୁ ଇ ସିର ଅନୁପାତ ଦେଇଛି, ତାହେଲେ ମୁଁ ଆରାମସେ ଡି ବି ପାଇଯିବି। କ'ଣ? ଉପବାଦ୍ୟ ଏକ ଅନୁସାରେ। ତାହେଲେ ଉପବାଦ୍ୟ ଏକରେ ଗୋଟେ ସର୍ତ୍ତ ଦେଇଛି କ'ଣ? ଗୋଟିଏ ସରଳ ରେଖା ତ୍ରିଭୁଜର ତୃତୀୟ ବାହୁ ସହ ସମାନ୍ତର ହେବା ଦରକାର। ତାହେଲେ ଏଠି ଆମେ ଡିକୁ ପ୍ରଥମେ ବି ସି ସହ ସମାନ୍ତର ଦେଖେଇବା। ଦେଖ ତ୍ରିଭୁଜ ଏ ଡିଇରେ, ତ୍ରିଭୁଜ ଏ ଡିଇରେ ମେଜରମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଏ ଡି ଇ କୋଣ ସମାନ ଶହେ ଅଶୀ ଡିଗ୍ରୀ ମାଇନସ ଶହେ ଅଶୀ ଡିଗ୍ରୀ ମାଇନସ ପଚାଶ ଯୁକ୍ତ ପଞ୍ଚଷଠି ଡିଗ୍ରୀ। କାରଣ କ'ଣ? ତ୍ରିଭୁଜର ଏ ଡିର ତିନିଟା ଗୁଣ ମିଶିଲେ ଶହେ ଅଶୀ। ତାହେଲେ ମୋତେ ଏ ଡି ଗୁଣ କେମିତି ପାଇବି? ଶହେ ଅଶୀରୁ ଏ ଦୁଇଟା ଗୁଣ ଫେଡ଼ିଦେବେ ହେଲା ଶହେ ଅଶୀ ମାଇନସ ଶହେ ପନ୍ଦର ଡିଗ୍ରୀ ମାଇନସ ଶହେ ପନ୍ଦର ଡିଗ୍ରୀ ଯିଏ ହେଲା ପଞ୍ଚଷଠି ଡିଗ୍ରୀ। ତାହେଲେ ଏ ଡି କୋଣ କେତେ ବାହାରିଲା? ପଞ୍ଚଷଠି ଡିଗ୍ରୀ। ମୁଁ ଏବେ କହିପାରିବି ଡି ସମାନ୍ତର ବି ସି, ଡି ସମାନ୍ତର ବି ସି। କାହିଁକି ମୁଁ କହିଲି ଡି ସମାନ୍ତର ବି ସି? କାରଣ ଏ ଡି କୋଣ କେତେ ପାଇଲି? ପଞ୍ଚଷଠି ଡିଗ୍ରୀ। ତାହେଲେ ଏ ଡି କୋଣଟା କାହା ସାଙ୍ଗେ ସମାନ? ଏ ବି ସି କୋଣ ସାଙ୍ଗରେ ସମାନ। ତାହେଲେ ଲେଖିବା କ'ଣ? ଡି ସମାନ୍ତର ବି ସି ଡାକେଟରେ ଲେଖିବା ମେଜରମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଏ ଡି ଇଜିକଲ ଟୁ ମେଜରମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଡି ବିଇ ଡି ବିଇ ଏମାନେ ଅନୁରୂପ। ବୁଝିପାରୁଛ ନା ନାହିଁ କ'ଣ ଲେଖିଲି? ମୁଁ ତାପରେ ଲେଖିଲି, ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ଏ ଡି ପଞ୍ଚଷଠି ଡିଗ୍ରୀ ବାହାର କରିଦେଲି, ତାହେଲେ ଏ ଯଦି ଡି ସମାନ୍ତର ବି ସି ଏ ବି ଛେଦକ ହୁଏ ତାହେଲେ ଏ ଡି କୋଣଟା ଡି ବି କୋଣ ସାଙ୍ଗରେ ସମାନ। ତାମାନେ କ'ଣ? ଡି ସମାନ୍ତର ବି ସି ଏ ବି ଛେଦକ ହେଲେ ଏ ଦୁଇଟା କ'ଣ ହେବ? ଅନୁରୂପ କ'ଣ? ତାହେଲେ ଦୁଇଟାଙ୍କ ଅନୁରୂପ କ'ଣ ସମାନ? ମାନେ ଡି ସମାନ୍ତର ବି ସି। ତାହେଲେ ଉପବାଦ୍ୟ ଏକରେ ମୋତେ କ'ଣ କହିଥିଲା? ତ୍ରିଭୁଜର
तृतीय बाहू सह समांतर सरल रेखा अन्य दुई बाहू को दुईटी भिन्न भिन्न बिंदु रे छेद करले उक्त सरल रेखा द्वारा अन्य दुई बाहू समानुपात रे विभाजित होंगे। ताले एपो एठी डी सरल रेखा त्रिभुजर तृतीय बाहू बीसी सह समांतर ताले उपपाद्य एक अनुसार जेहेतु डी समांतर बीसी हैला उपपाद्य एक अनुसार ए डी बाई डी इज इक्वल टू ए बाई सॉरी ए डी बाई डी बी ए डी बाई डी बी इज इक्वल टू ए बाई ई सी मुझे पहले जेहेतु कौन उपवाद्य तार उपवाद्य एक कौन कहला त्रिभुजर तृतीय बाहू सह समांतर सरल रेखा अन्य दुई बाहू को दुईटा भिन्न भिन्न बिंदु रे छेद कले उक्त सरल रेखा द्वारा अन्य दुई बाहू समानुपात रे विभाजित होंगे। ताले एटारे डी द्वारा डी का सहित बीसी सहित समांतर ताले डी द्वारा ए बी बाहू आउ ए सी बाहू समानुपात रे विभाजित होंगे ता माने ए डी बाई डी बी इज इक्वल टू ए बाई ए सी। देख एडी केते देइछि 3 सेंटीमीटर बाय डी बी ए इज टू ए सी ताले ए इज टू ए सी केते 2 इज टू 1 बाय 2 बाय 1 तापरे कोण कोण गुणि दबा 2 रे डी बी गुणिले 2 इंटू डी बी 3 रे एक गुणिले 3 एडी कर दउछि दैट इंप्लाइज डी बी इज इक्वल टू सेपटे थिला 3 सेपटे 2 गुणा है सेपटे आसी हराइ गेला डी बी इज इक्वल टू 3 बाय 2 जे 1.5 सेंटीमीटर बुझि पारछ। पांच नंबर डबल आई क्वेश्चन वन है पार्श्वस्थ चित्र रे एम एन समांतर क्यूआर एम एन क्यूआर सहित समांतर एन आर 2/5 पी आर ताले एन आर रो मूल्य केते 2/5 पी आर एवं पी क्यू 10 सेंटीमीटर हेले पी एम ओ क्यू एम निर्णय कर। ताले आमे उपपाद्य एक रे पढ़ी दिले त्रिभुजर तृतीय बाहू सह समांतर सरल रेखा अन्य दुई बाहू को दुईटी भिन्न भिन्न बिंदु रे छेद कले उक्त सरल रेखा द्वारा अन्य दुई बाहू समानुपात रे विभाजित होंगे किंतु से उपपाद्य परे थला उठे 1.3 एटा 1.3 अनुसिद्धांत अनुसिद्धांत कोन कहिला आमे पीएम बाय पीक्यू नै परिबा एमक्यू बाय पीक्यू भी नै परिबा ता माने गुटे धरा हमर एमएन बाहूटा क्यूआर बाहू से समांतर रहला ताले एम एन बाहू क्यू आर बाहू से समांतर मत देछि ताले एम एन डा पी क्यू को एम बिंदु रे पी आर को एन बिंदु रे छेद करूछि ताले एपड साइड रे आमे जेमति नवा अनुपात एपड साइड से जेमति नवा से पी एम बाय मु जदि पी क्यू नेबी ताले एपड पी एन बाय पी आर नेबी जदि एपड नेबी एम क्यू बाय पी आर एपड नेबी एन आर बाय पी आर बुझि पारछ। ताले अनुसूदांत कोन 1.3 रे मते कहितला ताले मु कहया कथा मोर क्यूआर बाहूटा एम एन सहित समांतर हो गल आकी रहा पिक्यू बाहू पिक्यू बाहू पीआर बाहू ताले पिक्यू बाहू को मुझे नेबी पीएम बाय पिक्यू ने जेपट से पीएन बाय पीआर नहीं पारि कौन अनुसूदांत 1.3 अनुसार से एमक्यू बाय पिक्यू ने एनआर बाय पीआर नहीं पारि कौन अनुसूदांत 1.3 अनुसार ताले मते एम एन समांतर क्यूआर दे कौन दे मते एम एन समांतर क्यूआर एमए समांतर क्यूआर एनआर 2/5 पीआर पीक्यू 10 सेंटीमीटर ताले मते पचार छि पीएम आउ क्यूएम पीएम आउ क्यूएम मते पचार छि ताले मु आगे देखिबी एपटे मते कोन दे छि एनआर दे छि एपट बाहु रो पीक्यू दे छि ताले मु बाध्य होई कोन नै पारिबी पीक्यू by MQ is equal to PR by NR कहीं हम दिन है कराम और PQ बाहु दे जी माने PQ बाहु ने भी NR दे जी माने NR बाहु ने भी ताले एपट मुँ एठी कौन आगे आप बोल लिख लेता बा ताले मतलब PQ दे जी ताले मुँ एपट कौन PQ नहीं है एपट NR दे जी माने NR नहीं ताले NR एपट गला माने एपट के जी वो MQ एपटे पिक्यू नहीं माने एपटे के जीव पी आर अरे बुझी पार ना नहीं कारण मत कौन एनआर दे पिक्यू दे मुझे नी पिक्यू एपट नी एनआर ताल एनआर गला माने एपटे के जीव एम क्यू
एपटे पिक्यू गला माने एपटे के जीव पी आर जीव तार पिक्यू रा मूल्य केते पिक्यू रा मूल्य होछि केते 10 सेंटीमीटर एम क्यू एम क्यू पद पचार एम क्यू जगह रे एम क्यू रहला पी आर पी आर जगह रे पी आर रहला एन आर रा मूल्य 2/5 पी आर 10 by m cube is equal to pr pr कटि जेबो रहबो 5/2 that implies माने कोन pr रहले 2/5 pr उल्टि जेबो 5 pr/2 एटा pr pr कटि जेबो आ रहबो 5/2 तापर कोणा कोणी गुणीबा 5 into m cube 10 into 2 that implies m cube is equal to 10 into 2/5 5 4 5 2 10 बा 5 दुने 10 m cube हला केते 2 दुने 4 m cube हला केते सेंटीमीटर 40 सेंटीमीटर ताले m cube पचार था ताले m cube आइ गली 40 सेंटीमीटर तापर के बचा छ pm ताले pm के नि मारबो pm इज इक्वल टू pq माइनस m cube ताले pm केम दि भाई pq रु मु m q टा को फेड़ी देनी ताले pq हैला 10 सेंटीमीटर m q हैला 4 सेंटीमीटर 10 सेंटीमीटर 4 सेंटीमीटर गले हवा 6 सेंटीमीटर बुझि पार छ 5 नंबर ट्रिपल लाइन पार्श्वस्थ चित्र रे pm 2/3 pq nr 1.2 सेंटीमीटर ओ mn समांतर क्यूआर हेले पदा पदा ठीक पीआर रा मूल्य पार्श्वस्थ चित्र रे पीएन औ जे 2/3 पीक्यू एनआर 1.2 सेंटीमीटर ओ एमएन समांतर क्यूआर हेले पीआर स्थिर गड़ तो हमहु देई जी एमएन समांतर क्यूआर कोन देई जी एमएन समांतर क्यूआर उपपाद्य 1 अनुसार यदि mn समांतर क्यूआर हुए pm mq pn nr हबो त उपपाद्य 1 रो सामान्य गठनटा कोन त्रिभुज रो तृतीय बाहु सह समांतर सरल रेखा अन्य दुई बाहु को दुईटा भिन्न भिन्न बिंदु रे छेद करले उक्त सरल रेखा द्वारा अन्य दुई बाहु समानुपात रे विभाजित होवंदी अर्थात उपपाद्य 1 टा मते कहू छी pm / mq इज इक्वल टू pn / nr उपपाद्य 1 मते कहू छी किंतु उपपाद्य 1 परे उडा अनुसिद्धांत अछि कोन आमे एपटे जेंति नबा धर mn डा qr बाहु स समांतर बाकी रहला pq बाहु आउ pr बाहु ताले pq ऊपर मु दे देने बे pm / pq ताले पीआर ऊपर मने बनि पीएन बाय पीआर समते यदि पीक्यू ऊपर मने भी एमक्यू बाय पीक्यू ताले पीआर ऊपर एनआर बाय पीआर नहीं जीबी ए मते देई छी कोन पीएम देई छी पीएम इज इक्वल टू 2/3 पीक्यू एनआर देई छी 1.2 सेंटीमीटर एनआर कते देई छी 1.2 सेंटीमीटर पर एमएन समांतर क्यूआर हेले पीआर स्थिर कर सुना मते जे तो पीआर पचार छी ताले मु पीआर का ने एनआर दे जी माने मु एडी एनआर ने ताले पड़े पीआर ने ली माने ए पड़े के ने पीक्यू ने ताले मते पीआर पचार छी ताले मु पीआर ने एनआर दे जी ताले एनआर ने ताले ए पड़े मु पीआर ने ली माने ए पड़े के ने पीक्यू ए पड़े एनआर ने जी माने ए पड़े के एमक्यू ने बुझी पार्छ आगे मते कोन बचा थला पीआर बचा छी पीआर नै गली ताले कोडा दे जे एनआर दे छी एनआर नै गली ताले पटे मु पीआर नै छी माने ए पटे के तने भी पीक्यू नै भी सही बर ए पटे एनआर नै छी माने पीआर ऊपर के दे एनआर नै छी माने ताले पीक्यू ऊपर एमक्यू नै भी तापर देखो ताले मते पीआर बचा छी केवल एनआर दे छी मते जे एमक्यू दे छी के दे पीएम दे तार मोटी टिके एमक्यू बाहर कर दे एमक्यू निर्णय कर दे तार हम एमक्यू के पीक्यू ऊपर के अछि एमक्यू तार हम एमक्यू केम दिबाय एमक्यू इज इक्वल टू
PQ minus PM. MQ is equal to PQ minus PM. ताले PQ रहिला minus PM जे जदे 2 by 3 PQ बा 2 PQ by 3. PQ तले किसी नाई मानो 1? 1 आउ 3 रो लॉस है 3. 3 रे 1 होले 3. 3 into PQ 3 PQ. Minus 3 रे 3 होले 1. 1 2 PQ गुंदे 2 PQ. 3 PQ रो 2 PQ गले PQ by 3. बुझे भाई ताले मु एटी MQ नै देबे ताले MQ रो मूल्य केते पाइल PQ by 3 तापर मूल्य पके देबे PQ रहला MQ रो मूल्य आउची PQ by 3 इज इक्वल टू PR PR पचारची PR जगह रे PR रहला NR रो मूल्य 1.2 बुझे भाई जना नै रिपोर्ट रहबो PQ into 3 by PQ उल्टी वाला is equal to PR by 1.2 PQ PQ कट गेला ताले केते रहला 3 by हर रे किछ माने 1 PR by 1.2 तबरे कोणवा कोणी गुणि दबा PR रे 1 गुणले PR 3 रे 1.2 गुणले 3.6 सेंटीमीटर बा हम केमति करबा 1.2 into 3 3 दुने 6 तनी के 3 गोटे अर 4.10 गोटे अर 4.10 मसे देले ताले पीआर मूल्य केते पाइले 3.6 सेंटीमीटर मोर जदि ए वीडियो डी आपण मानको भलो लागे दा ताले आपण माने आपको लाइक देबे एवं मो चैनल को सब्सक्राइब करबे एवं लेफ्ट साइड रे दिबा बेल आइकन को क्लिक कर देबे आसंता काली संध्या 7टा रु 8टा हमर लाइव क्लास आवो लाइव क्लास रे दशम श्रेणी अलजेब्रा रो स्टैटिस्टिक्स रो सट्टाई विषय रे हमें आलोचना करेंगे।